Dear students, welcome back to physical chemistry classes. So in this video, I will solve two numerical problems based on the molecular speed. So the first one is, at what temperature is the root mean square speed of nitrogen gas equal to that of the propane gas at NTP? So try to understand the question first. Okay. So here we have two gas. One is nitrogen gas. Okay. And another one is propane gas. So the formula of propane is C3H8. Okay. So accordingly, you can calculate the molecular mass of propane gas. So that means 12 into 3, 36 plus 8. It is 44 gram per mole. Okay. Similarly, for nitrogen, molecular mass of nitrogen into molecular mass is how much? 28 gram per mole. Okay. Next, you have to calculate at what temperature is the root mean square speed of nitrogen. That means temperature for nitrogen you have to calculate. Okay. Then is equal to that of propane gas at NTP. That means propane gas is under NTP condition, under the normal conditions of temperature and pressure. That means here temperature for propane gas is how much? Normal means 0 degree Celsius or 273.15 Kelvin. Okay. So these are the data given for this problem. Okay. And another thing, interesting thing is given, at what temperature is the root mean square speed of N2 gas is equal to. That means we have to start the problem like this. So problem re pila mane deichi ki RMS speed nitrogen ra au RMS speed propane gas ra saman. To ame dui ta ko equal likhile. To ebe pila mane tamko eti gote box bhitare mu mon likhi dauchi. Ame sabu jo tinta different types ra molecular speed padile tar formula sabu kana. First hochi RMS speed ra likhile. RMS speed of formula कौन पिला मने? ना root over of 3RT by M. Second टा तमर कौन? ना average speed ले कुछी. Average speed of formula कौन पिला मने? ना root over of 8RT by pi M. और third टा लेखिली पिला मने? तमर most probable velocity, our most probable speed. तारा formula कौन पिला मने? ना root over of 2RT by M. तामर एटी पचाची root mean square मने RMS velocity रो formula पकेवा तम्मु nitrogen gas पे RMS velocity रो formula पकेली कौन ना root over of 3RT T मने nitrogen temperature nitrogen नमे दरकार divided by molecular mass of nitrogen 3RT by M. okay. सेम थी propane gas पे यहमें सेपड़े पके परिवा कौन ना 3RT का पर ना propane gas रो divided by molecular mass का रहा ना propane रहा. okay. यत्ती की लेख पर भी ये सर नो तापर तो किच्छी नहीं देखा एठी 3 root over of 3R temperature nitrogen रहा में जाने ने पिले मने calculate सेटा ही करीबा molecular mass nitrogen रहा जानने 28. okay. एपड़ गवासी जाओ is equal to root over of 3RT temperature propane ना में जानी चे केते ना 273.15 रे divided by molecular mass of propane. molecular mass of propane केते ना 44. तो पिला मैंने आमें आपको solve करीवा देखो root over of 3R root over of 3R कटी गले तो आम बगे वो बंची ले किये ना root over of temperature का रो nitrogen रो divided by 28 is equal to root over of 273.15 divided by 44. Hello. तो एक को जदि हमें पहले मैंने सॉल्व करीबा तो हमें को कौन मिलेगा ना टेंपरेचर नाइट्रोजन रो टेंपरेचर मिलेगा जो टेंपरेचर है तुम्हारा नाइट्रोजन रो आरएमएस स्पीड आउ प्रोपेन गैस रो आरएमएस स्पीड इक्वल होगा सेटा ही देई छी तो हमें जदि आपको कैलकुलेट करीबा तो हमर आंसर आसीबो केते ना 173.7 केल्विन. ओके किछि नै बुझ पड़ला तो ये हला हमर फर्स्ट न्यूमेरिकल जेउटा हमें देखिले से देई छि कि को टेंपरेचर रे आरएमएस स्पीड नाइट्रोजन रो आउ प्रोपेन रो इक्वल हबो
प्रोवाइडेड प्रोपेन गैस तुम्हारा नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर कंडीशन रे अच्छी तो आम नाइट्रोजेन रो मॉलिक्युलर मास जानिचे प्रोपेन रो मॉलिक्युलर मास कैलकुलेट करले टेम्परेचर नाइट्रोजेन रो जानिने टेम्परेचर प्रोपेन गैस कहला एंटीप्रे अच्छी तो 0 डिग्री सेल्सियस बा 273.15 केल्विन तापर कहला कि दीटा रो आरएमएस स्पीड इक्वल अच्छी बोली कहियो करियो कहला तुम्हें आरएमएस स्पीड नाइट्रोजेन रो आरएमएस स्पीड प्रोपेन रो इक्वल करले फॉर्मूला पकेले एपटे रूट ओवर ऑफ 3RT बाय m एपटे भी पकेले रूट ओवर ऑफ 3RT बाय m तो ए टेम्परेचर हमें जानिने ए टेम्परेचर जानिचे ए मास जानिचे ए मास जानिचे खाली टेम्परेचर गोटे कैलकुलेट करियार अछि त आंसर आसीला केते ना 173.7 केल्विन ओके तो चलो हम सेकंड न्यूमेरिकल टा सॉल्व करबा ओके सो पिला हमर सेकंड न्यूमेरिकल टा कोन ना द सेम टेम्परेचर कैलकुलेट द रेशियो ऑफ एवरेज वेलोसिटी ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड एंड मीथेन तो आमर एवरेज वेलोसिटी कहला मुझे देख साइड रे लिखी ची एवरेज वेलोसिटी रो फार्मूला कौन पिले मैंने ना रूट ओवर ऑफ 8RT बाय पाई एम तो सी दे कि कैलकुलेट द रेशियो ऑफ एवरेज वेलोसिटी माने कही ची कौन ना एवरेज वेलोसिटी कहार ना SO2 रो एवरेज वेलोसिटी आउ मीथेन CH4 रो एवरेज वेलोसिटी रो रेशियो पचार कौन पचारा ना रेशियो ठीक अच्छे तो आम ऊपर एवरेज वेलोसिटी SO2 रो कौन लिखिपर फॉर्मूला डायरेक्ट पकाओ 8RT बाय पाई एम मॉलिक्युलर मास कहार ना SO2 रो पिला माने मोर टेम्परेचर आ SO2 रो न लेखि खाली टेम्परेचर लेखुची काहे कि ना देखो फास्ट क्वेश्चन ही दे रही छी एट द सेम टेम्परेचर माने टेम्परेचर आर जदि टी नबा तार भी टी तो एबे सेकंड सेम थी मीथेन पई पुट करली कोन ना एवरेज वेलोसिटी रो फार्मूला 8RT 8 कांस्टेंट आर कांस्टेंट टी टा हला तमरो धर कहि छी कोन ना टेम्परेचर कांस्टेंट कहि छी तो टी नेली डिवाइडेड बाय पाई एम मॉलिक्युलर मास कहार तळे अछि हमरो मीथेन रे ओके तो दीटा कर एवरेज वेलोसिटी रो फार्मूला पोट कर देली एबे तो किछि नै ऊपर देखो रूट ओवर ऑफ 8RT कटि जिवो 8RT बाय पाई कटि जिवो तळे बे सेमति रूट ओवर ऑफ 8RT बाय पाई कटि गला तले ऊपर आ कोन रहिला ना 1 बाय मॉलिक्युलर मास ऑफ SO2 तळे कोन रहिला ना रूट ओवर ऑफ 1 बाय मॉलिक्युलर मास कार ना CH4 रो तेबे आमे एटा को ऊपर लिख परबा एटा तळ को लिख परबा त आमे लिखले कोन ना रूट ओवर ऑफ मॉलिक्युलर मास CH4 डिवाइडेड बाय मॉलिक्युलर मास SO2 एतिक लिख परबा तो मॉलिक्युलर मास CH4 रो पिला माने केते कार्बन रो 12 हाइड्रोजन रो 4 माने 16 SO2 रो केते पिले माने मॉलिक्युलर मास सल्फर हैला 32 ऑक्सीजन गोटे हैला 16 32 ये हैला 32 माने 64 तो हमारा आंसर केते आसीबा ना अंडर रूट 1/4 तो 1/4 रूट ओवर नेले हमारा आंसर आसीबा 1/2 तो आमे एटी देखिले कोन ना टेम्परेचर कहला समान अछि कैलकुलेट कर रेशियो कहार ना एवरेज वेलोसिटी रो को दीटा गैस ना सल्फर डाइऑक्साइड आउ मीथेन गैस रो तो किछि नै आमे दीटा कर रेशियो ने ले फर्स्ट एवरेज वेलोसिटी ऑफ SO2 डिवाइडेड बाय एवरेज वेलोसिटी ऑफ मीथेन इज इक्वल टू आर फार्मूला पुट करले एवरेज वेलोसिटी रो रूट ओवर ऑफ 8RT बाय पाई एम एटा भी पुट करले 8RT बाय पाई एम इ टेम्परेचर जेतु समान दै छी मु ऊपर टी लिखि छी तळे भी टी लिखि छी आ एटी अलगा कोन ना मॉलिक्युलर मास अलगा यदि सल्फर डाइऑक्साइड रो नबा तले मॉलिक्युलर मास सल्फर डाइऑक्साइड रो पुट करबा यदि मिथेन न नबा तले मिथेन न पुट करबे मॉलिक्युलर मास तो से हिसाब रे हम कैलकुलेशन कले हमर आंसर आसीला कोन ना 1/2 तो ये दीटा थिला तमरो न्यूमेरिकल का ऊपर ना मॉलिक्युलर स्पीड्स ऊपर तो हमे गोटे रे देखिले आरएमएस स्पीड ऊपर आ एठी देखिले एवरेज स्पीड ऊपर ओके थैंक यू फॉर हियरिंग मी बाय बाय।